ये बेचारा मैं देख रहा हूँ काफ़ी देर से ट्राई कर रहा देखें। अभी मैंने भी निकलना है, अल्लाह खैर रखे, होना मेरे साथ भी। ओहो, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आप मेरे पीछे देख रहे हैं क्या हो रहा है? तो इधर देखें, ओहो मैं इस टाइम हूँ न्यूयॉर्क बफलो में। यहाँ पर स्नो स्टॉर्म आया हुआ है बहुत ज़बरदस्त किस्म का। रात को हाईवे बंद कर दिया इन्होंने। 3 से 4 फीट स्नो का है। ये देखो नीचे देखो, सारा मसला 3 से 4 फीट। वाटर भी बंद कर दिया रात को इन्होंने, फिर मैं इधर ही सो गया था। तो अभी मैं कोशिश कर रहा हूँ निकलने की यहाँ के। मैं यहाँ पर ये देखें, फंस गए लोग बेचारे बुरे, बहुत ही हालत ख़राब है। ओहो हो, लेकिन ठंड नहीं है इतनी, लेकिन 3 से 4 फीट। ये पिछले साल भी यहाँ पर हुआ था बफलो में, हर चीज़ एकदम फ्रीज हो गई थी। लेकिन अभी तक तो ठीक है, अभी थोड़ी देर बाद पता नहीं क्या होगा। ओह माय गॉडनेस, look at this, look at this. ओहो, ये तो मुँह नहीं कह जा रहा। यहाँ से मेरा बॉर्डर है सारा 30 किलोमीटर। मैं कोशिश कर रहा हूँ निकल जाऊँ और जल्दी पहुँच जाऊँ घर की तरफ। तो अभी मैं अंदर जा रहा हूँ, चाय कॉफ़ी का कोई नाश्ते का बंदोबस्त करें। अंदर चाय पानी का नाश्ते का बंदोबस्त करें, चलो ज़रा फ्रेश हो जाए, ब्रश वश कर लें, तो मिलते हैं। ये हो गया जी, अब आ गया कॉफ़ी कहाँ है? और जब बताते हैं आपको हम कौन सी कॉफ़ी पियेंगे। हम पियेंगे स्मॉल कप लेंगे यहाँ से, और ये बनाते हैं, ये जो है कोलंबिया, ये मेरी फेवरेट है पायलट की। स्मॉल फ्रेश कॉफ़ी, ताज़ा मज़े वाली। ये इनसाइड स्टोर है, यहाँ क्या है, सूप खाली पड़े, बाहर सारे ड्राइवर स्टक हुए थे, तो यहाँ पर ख़त्म होगी लग रहा है। तो हम तो हो गया गुड फ्रेश चिल माहौल, और जाने का टाइम हो गया, बस पेपरों का वेट कर रहा हूँ, बोर्ड क्लियर हो जाए फिर चलें। चलें अभी लगता है कॉफ़ी बना लूँ, तो बाहर मिलते हैं। ये लगे हुए पार्किंग लॉट को साफ करने, गैस स्टेशन को, ट्राइंग देयर बेस्ट, लेवल बेस्ट। काफ़ी स्नो पड़ गई बाबा। मैं तो ये वापस आके बैठ गया ट्रक में। ये गर्मा गर्म ली कॉफ़ी, इसको पीते हैं, इसके मज़े करते हैं। ये स्टक करके बैठे हुए बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं, आगे कुछ हुआ है तो अभी ऐसा ऐसा मूवमेंट होगी। अभी मेरा ना, मैं बॉर्डर के बिल्कुल पास हूँ, मेरा लोड कस्टम क्लियर नहीं हुआ, इसलिए मेरे को वेट करना पड़ा। अगर हो गया तो मैं निकल जाता। ये देखें बाहर की हालत, हो नो काफ़ी स्नो पड़ गई और पड़ रही है। ये हर ये टोटल जो फोरकास्ट है 3 से 4 फीट की, पर साथ साथ साफ भी कर रहे हैं, बड़ी लगे बेचारे, बड़ी मेहनत कर रहे हैं। ये बफलो का स्नो स्टॉर्म बहुत बुरा है। अब ये भी चलेगा, ये देख, ये बेचारा लगा दो। ये देखे टायर, इसके टायर चेक करें। यस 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 बेबी, कम ऑन, गिव इट टू मी, कम बैक ऑल द वे। आने दो उस्ताद जी, जाने दो उस्ताद जी,
चलो आगे को मेरा भाई। ये पास इतना लंबा ले लेता है। I don't know why it's not moving. Must be something in the front. चलो जी, कोई बात नहीं, हम इधर खड़े हैं। रात इधर सो जाएंगे और क्या कर सकते हैं, राइट। अभी तो मजे लेंगे कॉफ़ी के, भी लेके फिर बाहर निकल के थोड़ी सी और वीडियो शूट करते हैं। एक छोटा सा ब्लॉग तैयार हो जाएगा। ये है जी बफलो का सनो स्टॉर्म। ऑलवेज बैड, वेरी बैड। लास्ट ईयर तो बहुत ही बैड था। रोडों के ऊपर गाड़ियाँ खड़ी हो गई थी, फ्रीज हो गई थी। आज भी तो फ्रीज वो नहीं है, टेम्परेचर ऐसा नहीं है कि फ्रीज हो, लेकिन हर चीज़ फ्रीज हो गई थी। शीशा, काफ़ी बंदे मर गए थे, 60-70 बंदे मरे थे लास्ट ईयर। और लास्ट ईयर ये दिसंबर में आया था और इस दफ़ा ये जनवरी में आया। कोशिश करता है। चल गया, निकल गया। इसी कंडीशन में जितनी आप ज़्यादा गैस देंगे ना, रेस देंगे, वेरी गुड। इसको स्लो, नाइसली, बड़े स्मूथ, प्यार से इसको मूव करना होता है। वंस से ये रोलिंग में आ जाए तो फिर ओके। लेकिन ये नहीं कि आप बिल्कुल ही डेड हो जाए, लेकिन आराम से, प्यार से। ज़्यादा करेंगे वो व्हील स्पिन करके ना, वहीं पर वो गड़ा बन जाता है और काम खराब हो जाता है। ये बेचारा मैं देख रहा हूँ, काफ़ी देर से ट्राई कर रहा, देखें। अभी मैंने भी निकलना है, अल्लाह खैर रखे। होना मेरे साथ भी ऐसा ही है कुछ सीन, अल्लाह ना करे, लेकिन we'll try. I hope I'll make it. बेचारा आगे पीछे कर करके कोशिश कर रहा है। ये आ गया बेचारा साफ करने के लिए। अब ये साफ करेगा तो फिर ये हो सकता है निकल जाए। जब तक मेरी बारी होगी, होपफुली शुड बी क्लीन, सो आई वोंट गेट स्टक। लगे हुए बेचारे काम करने, कंस्ट्रक्शन वर्कर। हम लोग चेक करते हैं क्या सिचुएशन चल रही है। ये देखें, हाँ, रास्ता तो बनाया थोड़ा सा नहीं, काफ़ी बन गया, ठीक है। निकल के देखें, क्योंकि अभी मेरे पास टाइम है, मेरा अभी लोड नहीं क्लियर हुआ, तो ऐसे ही ज़रा सनों का मज़ा लें। काफ़ी अरसे के बाद इतनी सनों देखी है, मज़ा आ गया। अब तो आगे जल्दी हो जाए, लोड क्लियर, निकलें, पहुँचे अपने सिटी में। ये लोड आगे जाना है, मेरे शहर से भी आगे 200 किलोमीटर, पता नहीं कौन लेके जाएगा। मेरे पीछे देख रहे हैं, ये है जी बफलो से निकलने के थोड़ी देर बाद ही आया था ये पायलट ट्रक स्टॉप। लोग चिल कर रहा है, रश कम हो गया, जो फंसे फूसे थे निकल गए सारे। ये है जी अभी चलते हैं ट्रक के अंदर। ओके जी, हम हो गए रेडी टू गो। अभी मैं निकल रहा हूँ यहाँ से, इंशाल्लाह ताला अभी बॉर्डर क्रॉस करूँगा, घर पहुँचेंगे थोड़ी देर में, तो आगे देखते हैं क्या है शाम को। ये इसको आगे लेके जाना है नहीं, तो मिलते फिर इंशाल्लाह किसी और जगह पर, किसी और ब्लॉग में। तो इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।